हेलो दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे एक्सेल के बारे में। एक्सेल पे हम टफ टाइपिंग कैसे करते हैं। जैसे हिंदी टाइपिंग का मैं 3 वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, होम रो, अपर रो, लोअर रो का। तो इसमें से मेरा बाकी हुआ था सिर्फ ये टफ वर्ड का टाइपिंग हम कैसे करेंगे। तो आइए हम टफ वर्ड टाइपिंग से रिलेटेड जो वर्ड्स हैं तो हमारे लिखे हुए बगल में, उनको हम टाइप करते हुए चलेंगे कि कैसे टाइप करना है, कैसे उनको लिखना है। तो आइए हम सेल को सेलेक्ट करते जाते हैं और लिखते चलते हैं दोस्तों। ये सबसे पहला वर्ड जो हमारे पास है वो है चिन्ह। चिन्ह लिखने के लिए दे दिया जाता है चिन्ह अल्ट 224। चिन्ह हो गया, थोड़ा कम पता लग रहा है, इसको ये करना पड़ेगा। तो ठीक है, ईस्वी लिखते हैं। तो ईस्वी ई स ईस्वी लिखने के लिए इस पे करते हैं, काम नहीं कर रहा है वो ईस्वी। अच्छा, एक मिनट रुकिए आप। ये लिख चुका है, ये ईस्वी आ चुका है। इसमें से ऑटो एडजस्ट करता है, ये ऑटो एडजस्ट नहीं कर पा रहा है ना। तो ये ईस्वी आ चुका है। अब ह्रास लिखने के लिए हम क्या करेंगे, अल्ट प्लस 225, अल्ट शिफ्ट 2, शिफ्ट 1, बार फॉन्ट चेंज करना पड़ जाता है। तो ये देखिए डेव लिखा गया, प्लस अल्ट प्लस 225 ह्रास ह्रास, इसको बड़ा कर सकते हैं। इस तरीके से हम बार बार प्रैक्टिस करेंगे तो ये आराम से हम लिख सकते हैं। ह्रास बढ़ा देते हैं इसमें, फॉन्ट बार बार चेंज हो रहा है। डेवलेस का होगा ये। इसी तरह से हम अल्ट प्लस 226 से हृदय लिखेंगे, अल्ट प्लस ड्रा तो लिख लेंगे, उसके बाद हम लिखने के लिए अल्ट प्लस 227 से ये वाला पार्ट्स लिखाएगा। और ये आधा भक्ति का जो पार्ट लिखा था वो ताजु लिखा था, आधा का मिक्स हुआ वो 228 से, इसका कोड 228 है, अल्ट प्लस 228 भक्ति। गिद्ध के लिए शिफ्ट प्लस 0 को प्रेस करेंगे तो गिद्ध लिखाएगा, ये धा जो है दा में था। अन्य के लिए 223 में अन्य लिखाएगा, सो तो आसानी से लिख सकते हैं हम ऐसे कीबोर्ड से भी। अड्डा के लिए अल्ट प्लस 207 लिखेंगे, पद्मावती अल्ट प्लस 249 को लिखेंगे, गड्ढा के लिए अल्ट प्लस 212 को लिखेंगे, क्रम संख्या के लिए अल्ट प्लस 216 को लिखेंगे। ये शिफ्ट प्लस से स्पेस दिया जाता है। वर्क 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 मींस किडनी, अल्ट प्लस 224 का में का और नीचे का जो होता है वो अल्ट प्लस 224 से देंगे। विद्यालय का शिफ्ट प्लस ये और ये वाला बटन से जो ये विद्यालय वाला था होगा। फ्लैट के लिए अल्ट प्लस 12, आधा फा जो होता है वो 182 से होता है, अल्ट प्लस 0182 से। ऊन अल्ट प्लस 197, इससे ऊन होता है, ठीक है। और ये जो ये डबल इन्वर्टेड कॉमा है, इसको अल्ट प्लस 222 और अल्ट प्लस 223 से लिखा जाता है। इसको एक जैसा ना समझें, ये दोनों अलग अलग प्रकार से हैं। चांद का अल्ट प्लस 161 होता है, ये अर्धचंद्र बिंदु जो होता है इसका 161 होता है। ट्रम्प टामेरा जो होता है इसके लिए 170 होता है कोड। ट्रम्प हम लिख के एक बार आप लोगों को दिखा देते हैं। एक बार दिखा देते हैं आप लोगों को। देखिए डेविस फॉन्ट तो आ गया। अब देखिए हम ट्रम्प, सॉरी
देखिए इंग्लिश फॉन्ट आ गया, इसको हम ट्रम्प लिख देते हैं, और ट्रम्प लिख के दिखा देते हैं आप लोगों को। Alt 170 है ना, बड़ा करते हैं। Alt 170 Alt 017 Alt 0170 ये फोटो एडजस्ट नहीं कर पा रहा, जिस कारण से ये नहीं दिख पा रहा। ऐसे हाँ लिखा गया ना, ट्रम्प। ये देखिए ट्रम्प इस तरह से, फिर आता 171 से लिख सकते हैं, गति 204, फ्राई को 221 से फ्राई लिख सकते हैं, कट्टर को 206 लिख सकते हैं, 206 से फ्राई लिख सकते हैं, रत्ती का 217। ये लास्ट वीडियो था हिंदी टाइपिंग का। आप हिंदी टाइपिंग आई होप आप लोग प्रैक्टिस किए होंगे, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस किए होंगे, और आप लोगों को समझ में आया होगा। इससे रिलेटेड अगर आप लोगों को कोई भी प्रकार का दिक्कत होता है तो आप बोलें, इससे रिलेटेड हम एक वीडियो और बना देंगे जो टफ वर्ड्स के होंगे। अभी टाइम मिले तो हम इसके वीडियो और बना देंगे। आप लोग इसको आप आसानी से प्रैक्टिस कीजिए और सीखिए। आप 15 से 20 दिनों में बहुत अच्छे तरीके से हिंदी टाइपिंग को सीख सकते हैं। बस आप लोगों को इसको याद करने में 5 से 7 दिन लगेंगे, उसको प्रैक्टिस में लाने के लिए, आपने लाइन अप करने के लिए आपको लगभग 10 से 15 दिन लगेंगे, और आप अच्छे तरीके से हिंदी टाइपिंग को सीख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों।